गुड इवनिंग फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूँ खुदा ताला के फजल करम से आप खुश खुरम होंगे और मेरी खुदा ताला से दुआ है कि आप हमेशा खुश खुरम रहें। दोस्तों, आज हम शवाबे के कम्बिनेशन एमिनोकिन के मुतल्लिक जानेंगे कि एमिनोकिन किस मर्ज़ के लिए इंतहाई मौजू तरीन है। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जो लोग हमारे इस चैनल पर नए आए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, वीडियो को लाइक करें, वॉच करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें ताकि हमारी इस वीडियो से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठा सकें। अमीनोकिन टैबलेट बच्चों में क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा करती है, मौसमी असरात से ख़ासकर नज़ला ज़ुकाम और सांस की बीमारियों से बच्चों को महफूज रखती है। क़ुव्वत मुदाफ़ियत यानी इम्यूनिटी जिस्म की वो सलाहियत होती है जिससे जिस्म में जरासीम या गैर ज़रूरी मादे एंटीजन के दाखिल होने के बाद इनके ख़िलाफ़ खून में उन्हें ख़त्म करने की क़ुव्वत पैदा होती है, जो इन जरासीम और गैर ज़रूरी नुकसान पहुँचाने वाले मादों का कदरे या मुकम्मल ख़ात्मा कर सकती है। क़ुव्वत मुदाफ़ियत की कमी के बायस सांस लेने वाले अज़ा भी शदीद मुतासर होते हैं। सांस लेने वाले अज़ा में सोजिश हो जाती है, गदूद सूज जाते हैं जिसके बायस गला बंद हो जाता है, ग़िज़ा निगलने में इंतहाई तकलीफ़ रहती है, हत्ता कि पानी भी मुश्किल से पिया जा सकता है। हलक में दर्द, हलक के गदूद सूज जाते हैं जबकि इनमें पीप भी पड़ सकती है जिसकी वजह से बुखार की कैफियत या शदीद बुखार हो सकता है और ज़ुकाम की जुमला अलामात ज़ाहिर होती हैं। बच्चों की क़ुव्वत मुदाफ़ियत में इजाफ़ा करने और हर तरह की इन्फेक्शन से दूर रखने के लिए शवाबे जर्मनी ने इंतहाई तहकीक के मराहल से गुज़र कर एमिनोकिन टैबलेट नहायत मुस्बत असरात की हामिल अद्वियात को शामिल किया है जिन्हें दुनिया में एक मुस्तनद हैसियत हासिल है। अब इसका तरीका इस्तेमाल। अमीनोकिन टैबलेट बच्चों को सुबह दोपहर शाम 3 से 4 हफ्ते लगातार इस्तेमाल कराएं। बफ़ज़ल खुदा बच्चा बिल्कुल तंदुरुस्त व तवाना हो जाएगा। गॉड ब्लेस टू ऑल।